अरे सर, सच में मैंने वहाँ एक लाश देखी है। अच्छा, हाँ। चलो। अगर वहाँ लाश नहीं दिखी तो मैं गाँव में गोली मार के तुमको लाश बना देंगे। नहीं सर, सच में वहाँ लाश है, आइए दिखाते हैं। शक्ल तो नशेड़ी लग रहा है। नहीं सर, मैं अपने बच्चों की कसम खा के कह रहा हूँ, मैंने कोई नशा नहीं किया, वहाँ सच में एक लाश है। देखा सर, देखा, मैंने सच में कहा था ना, यहाँ पे एक लाश है। अच्छा ये बता, तेरे अलावा किस किसने ये लाश देखी है? सर 3 लोग और थे। 3 लोग थे? हाँ। एक काम कर, 3 लोग को जल्दी लेके आ यहाँ पर, सबसे पूछताछ होगी। जी साहब। जल्दी। जी साहब। और सुन, जल्दी आना। जी साहब। मादरचोद, सर तो पूरा गायब ही कर दिया है। अरविंद सुन, केशवपुरम के ब्लॉक के पीछे जंगल है, वहाँ पे एक डेड बॉडी मिली है। डेड बॉडी की तो पूरी गांड मार के रख दी है। जिस भी साले ने मारा है बहुत बुरी तरीके से मारा है। एक एम्बुलेंस, अपनी टीम और फॉरेंसिक टीम को तुरंत ये मैसेज फॉरवर्ड करो, तुरंत जल्दी करो। क्या सर? क्या सुनाई नहीं दिया क्या तुझको? सब सुन लिया है सर। लास्ट में आपने क्या बोला? लास्ट के साथ क्या करना है? तेरी बुआ के साथ सुहागरात मनवानी है। मादरचोद, एक एम्बुलेंस, फॉरेंसिक टीम और अपनी टीम को लेकर जल्दी क्राइम सीन पे आ। कहाँ गुस्सा आ रहा है? दिखने रहा है क्राइम सीन है ये। चल भाग यहाँ से। समझ में नहीं आया तुझको? लाश नहीं दिख रही तुझको? निकल, चल। सर, इसको लाश मैंने ही बनाया था। आजकल की डेड बॉडी भी ना ऐसी आटू झाटू जगह पे आके मरती हैं। एक तो सर का फ़ोन भी नहीं लग रहा। ड्राइवर तू यहीं रुक, मैं आगे देख के आता हूँ। भाई भाई तू एक और एक और एम्बुलेंस को फ़ोन कर, मैं पुलिस स्टेशन कॉल करता हूँ। हेलो सर, यहाँ पर 2 डेड बॉडीज़ मिली हैं। एक तो खुद पुलिस वाले की है कि यहाँ का एड्रेस है के ब्लॉक के पीछे वाले जंगल।
अरे नेताजी, ऐसा नहीं होता है। तुम क्या चाहते हो भोसड़ी के? लाल बत्ती लगवा दें, इस कमरे को रेड लाइट एरिया घोषित कर दें, लेकिन एक बात ध्यान रखना, तेरे खानदान को ही नचवाऊंगा यहाँ पे। नेताजी थोड़ा तमीज से, पैसा देते हैं, गांड नहीं। ओहो, याद दिलाने के लिए थैंक यू मादर चोद जी। लेकिन वो क्या है ना, तुम्हारे जैसे कुत्ते हजारों पड़े रहते हैं मेरी जेब में, जो मुझे पैसा देते हैं। मैं तुझको याद नहीं रख पाया। तू कौन है मादर चोद? फिर तो हम हुए बुलडॉग, क्योंकि सबसे ज्यादा पैसा तो हम ही भरते हैं आपकी जेब में। अरे मालिक, ये क्या कह रहे हैं? आप तो हमारे शेर हैं। ये शहर जितना मेरा है उतना ही आपका भी है। कौन है ये? चूतिया है साला। आइए आइए मन्नू भैया, बैठिए। अरे मालिक, क्या चाहिए आपको? नाम। क्यों मजाक कर रहे हैं? अगर जूता भिगो के मारना है तो मार लीजिए। ये हमसे बड़ा नाम तो आपका है ही है, हमसे बड़ी फोटो तो आपकी लगती है हर जगह। हमारा नाम नहीं, उसका जिसने हमारे भाई को मारा है। किसको? कल्लू को। कल्लू किसने मार दिया? वही नाम पता नहीं चल पा रहा है। लो बे, जिसका शायद उसी को नहीं पता उसके आदमी को कौन टपका रहा है। वो क्या है ना नेताजी, कि रील्स और भीड़ दिखाने से कोई गैंगस्टर नहीं बन जाता है, उसके लिए गांड में दम होनी चाहिए। इस हिसाब से इस शहर के मालिक हुए हमारे भैया। इतना अच्छा डायलॉग मारने जा रहे थे, तुम मार ही दिए। जिस तरह इसके भेजे में गोली डाली है ना, उसी तरह अपने भेजे में एक बात डाल लो। ये शहर मेरे भाई जी का है। एक तरह से पैसा आना बंद हो गया भैया, नुकसान करा दिया आपने। कितना देता था? भैया 20 देता था। इसमें है 50। 50? 50? अरे झाटू है मादर चोद, जब बोलता रहता है। भगाओ इसको यहाँ से। लेकिन हाँ, एक बात कान खोल के सुन लो। जी भैया। इसमें से एक नोट हमें चाहिए, लेकिन उसका नाम लिखा होना चाहिए जिसने हमारे भाई को मारा है। जी भैया, मिल जाएगा भैया। चला गया। हम भी कोठों वाली लड़कियों के जैसे हैं, हम 50 में मरवा लेते हैं और ई मादर चोद बेइज्जती करा देता हर जगह। पैसा पैसा पैसा। तो भैया जी अब करना क्या है? रुक जाओ, देखते हैं। ठीक है। हम देखते हैं। आराम से भाई। भाई जी, जब तक कल्लू का कातिल नहीं मिला ना, तब तक मैं आपको अपनी शकल नहीं दिखाऊंगा। हाँ तो चौथ।
सलाम फैजान भाई। सलाम। एक को दावत में बुलाया है, उसकी भूख मिटा रहे हैं। ठीक ठीक करता हूँ। साला मेरे खाने में जहर मिलाता मादर चोद। कानपुर शहर में खौफ का माहौल है। एक खतरनाक साइको किलर ने दिल दहलाने वाला जुर्म किया है। किलर ने न केवल व्यक्ति का सिर गायब कर दिया, बल्कि शव के साथ बेरहमी की हदें पार करते हुए उसे खाया भी। इससे भी चौंकाने वाली बात ये है कि इस क्राइम सीन पर मौजूद एक पुलिसकर्मी की भी हत्या कर दी गई है। पुलिस के सूत्रों के अनुसार मरने वाला व्यक्ति और कोई नहीं बल्कि खुफिया गैंगस्टर मन्नू राठौड़ का भाई है। मन्नू राठौड़, जिसका दबदबा पूरे प्रदेश में है, इसने साइको किलर को पकड़ने के लिए सरकार पर दबाव बना दिया। शहर में हर जगह सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है और सरकार के आला अधिकारी इस केस को लेकर तलाश में जुट गए हैं। सावधान रहे और सतर्क रहे, कानपुर के नागरिकों से अपील की जाती है।